एक गोली, एक बटन में 70-80 गोली निकल गई, तो धुआंधार हो गया था पूरा स्टेशन। हम वहाँ गए थे मजदूरी के हाथ से, हमारे जो कंपनी है, हम कंपनी में काम करने गए थे। कंपनी में काम नहीं मिला, घर लौट आ रहे थे, टिकट काटे, वहाँ बाहर शीशी के हमने चाय पानी पिए। अब मैं कि चलो वहाँ स्टेशन के प्लेटफार्म पे बैठ जाएंगे, गाड़ी लगी, अपनी गाड़ी में बैठ के घर को आ जाएंगे अकोला। बस स्टेशन के अंदर गेट में घुसे भी नहीं हम, शोरूम में, वहाँ पर बोले कि धड़ाधड़ बरसाती हो गई। माँ बच्चे के सामने रो रहा, बच्चा माँ के सामने रो रहा, मरी तो आदमी जो दो गए, तो एक मरा, एक जिंदा, एक घर के 6-7 मरे। गोली मेरी निकली 766 दिन के बाद, मतलब 2.5 साल। छाती में रही मेरी दिल के पास में, मुंह में से गोली निकली मेरे ठस्से से 766 दिन के बाद। पूरा 766 दिनों का था, लगी तो शनिचर को और निकली भी शनिचर को। 10 साल पहले मुंबई के सीएसटी स्टेशन पे आतंकवादी हमले में कसाब की गोली के शिकार बने अकोला के एक मजदूर अब्दुल सलाम कुरैशी। ये मजदूर को अपने सीने में गोली लगने की वजह से वो काफ़ी ज़ख्मी हुए थे। ऐसे में ये गोली उनके सीने का पीछा करते नज़र आ रही थी, लेकिन गनीमत ये रही कि मुस्लिम समुदाय में सबसे शुभ आंकड़ा माने जाने वाला 786, ये गोली जो है वो 786 दिन के बाद ही निकली। ये इनके लिए बहुत अच्छी बात है। अकोला से धनंजय साबले, आज तक।